क्या आप जानते हैं आजकल बड़ी बड़ी बिल्डिंगों को तोड़ने के लिए डायनामाइट लगाकर ब्लास्ट नहीं किया जाता, बल्कि पूरे के पूरे जेसीबी मशीन को ही बिल्डिंग के ऊपर ले जाकर बिल्डिंग को तोड़ा जाता है। तो आखिर ऐसा क्यों किया जाता है, चलिए जानते हैं। तो दोस्तों, ऐसा खासकर शहरों में किया जाता है जहाँ स्पेस बहुत कम होता है। असल में जब कोई ऊंची बिल्डिंग तोड़ी जाती है तो उसे नीचे से तोड़ना बहुत खतरनाक हो सकता है, क्योंकि मलबा बेकाबू होकर गिरता है, जिससे आसपास की इमारतों को भी नुकसान हो सकता है। इसलिए जेसीबी या मिनी एक्सकवेटर को क्रेन की मदद से ऊपर चढ़ाया जाता है, जिससे बिल्डिंग को ऊपर से नीचे की तरफ कंट्रोल्ड तरीके से तोड़ा जाता है। इससे मलबा धीरे धीरे गिरता है और नीचे गिरने वाले मलबे को कंट्रोल करने के लिए उसे कवर कर दिया जाता है या वाटर स्प्रे से डस्ट को रोक दिया जाता है।